हेलो गाइज, मैं हूं अमित। भाई क्या कमाल कर रहे हो आप लोग। थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए, इतना सपोर्ट देने के लिए। लेकिन एक छोटी शिकायत है आप लोगों से कि काफी लोग वीडियोस रेगुलरली देखते हैं, लाइक भी करते हैं, बट उन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा। भाई क्यों? जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मस्त मस्त वीडियोस आती ही रहती हैं। तो अब आज की वीडियो की तरफ आते हैं। कुछ टाइम पहले हमने एक स्पीकर को जमीन में दबाया था, उसको बजा के देखा था, बड़े स्पीकर को, और काफी लोगों ने कमेंट्स में कहा था कि अब इस स्पीकर को पानी में डाल दो। तो आज हम यही करने वाले हैं, इस बड़े स्पीकर को डुबाने वाले पानी में और इसको बजाएंगे, देखते हैं आवाज आती है या नहीं आती है, तो डुबा के ही पता लगेगा। तो फटाफट से शुरू करते हैं। आप लोग नीचे जो लाइक का बटन है वो जल्दी से दबा दो। आज का टारगेट है 2 लाख लाइक्स का। भाई टारगेट पूरा होना चाहिए, जल्दी कीजिए प्लीज। तो फटाफट से शुरू करते हैं। तो भाई यहां पर हमारा मिनी स्विमिंग पूल, हमने एक 5 बाई 6 फीट का गड्ढा करके और उसके अंदर पानी भर दिया है। और यहां पर भाई ये बन गया हमारा छोटा सा स्विमिंग पूल, जिसमें कि हम डुबाने वाले हैं स्पीकर को। तो भाई पन्नी वन्नी चिपका के स्पीकर को हमने एकदम लल्लन टॉप बना दिया है। अब भी अगर इसमें पानी घुसेगा तो देखी जाएगी। और यहाँ पर इस मशीन से इसको कनेक्ट भी कर दिया है। तो अब आपको इसमें कुछ बजा करके दिखाते हैं विदाउट इसमें डुबाए हुए। पहले एकदम पैक है ये पूरा, देखो। तो आप लोग देख ही सकते हो कि इसकी जो आवाज है वो कितना तेज आती है। तो अब एक ऐसा सिस्टम बनेगा जिससे ये पानी में डूबे भाई, क्योंकि ये बहुत हल्का है, पानी में ये नीचे नहीं डूबेगा ऐसे। तो भाई काफी टेपिंग लगा दी, मुझे नहीं लगता कि अब ये इस पे से उठने वाला है। मजबूत हो गया एकदम। भाई अब सारा सिस्टम रेडी है। अब सिर्फ इस स्पीकर को इसमें पटकना है। तो पहले गाना बजा देंगे और बजते बजते इसको नीचे डालेंगे। तो मैं देखो बजाता हूँ, और जो वॉल्यूम है वो अभी कम है, मैं बढ़ा रहा हूँ। फुल कर देते हैं, गाना फुल है। चलो आराम से, चलो बजना है फुल। उधर उस कोने में जाना, साइड में रख ले। कितना ज्यादा जो स्पीकर है वो डूब नहीं पा रहा, इतना जो है ये बॉयंसी फोर्स लगा रहा है। यार मुझे कूदना पड़ेगा और उसको डुबाना पड़ेगा। अब और भाई और कितना डिफरेंस पड़ता है, देखो आवाज बंद हो जाती है। अरे यार ये देखो, बहुत कम हो जाती है, लेकिन पूरा पानी वाइब्रेट कर रहा है। अरे यार, और भाई अब जो स्पीकर है ना वो पूरा पानी के अंदर है। आवाज तो आ रही है बट इतनी सी यार, और मेरे पैर वाइब्रेट कर रहे हैं अभी इस स्पीकर की आवाज से, लेकिन अंदर बज तो रहा है यार। मस्त है। और देखो छोड़ते ही अलग ही माहौल है। आराम से, और डुबाने के लिए बुलाया, नहाने के लिए नहीं। चलो डुबाओ। आवाज बंद, थोड़ी थोड़ी आ रही है, उठाओ। देखो जैसे ही ऊपर लाएंगे ना आवाज सुनना। आवाज जो है वो 2% रह जाती है बस, लेकिन पूरा पानी वाइब्रेट कर रहा है। मैं भी जाऊं? shadow turns to sun rays, and on we'll go.
दो। एकदम सही मोमेंट में किया। तो भाई आप लोग देख ही सकते हो कि किस तरीके जो साउंड है वो बिल्कुल यहाँ पर कम हो जाता है। अभी भी गाना फुल वॉल्यूम में बज रहा है, अंदर वाइब्रेशन हो रहा है। नीचे रखो, नीचे रखो, छोड़ो। तो अगर आया आपको इस वीडियो में मजा, अगर ये देख करके कुछ समझ में आया हो कि भाई जो पानी है वो बहुत बड़ा बैरियर है साउंड का, देखो कितना सा साउंड बाहर आने दे रहा है, भले इतनी सी लेयर हो या ज्यादा हो, तो लाइक जरूर से कर देना। 2 लाख लाइक्स का टारगेट है भाई, और हमें वास्तव में इस वीडियो में बहुत मजा आया बनाने में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी ऐसी मस्त मस्त वीडियोस के लिए। तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय। और अपन थोड़ा गजब।